Okay. मेरे नाम का बस यही मिट्टी का घर था, वो भी हवा ने टुटा दिया। मैं कहाँ रहूँगा? मेरा घर
हे भोसड़ी के खूब मौज कर रहे थे ना। बाबूजी, नया घर का कंस्ट्रक्शन करो ना। हाँ ठीक है, हम कल करूँगा। Aku belum tahu apa-apa. Oke.
Thank you very much. Okay. खट्टर टूट गया भागो भागो Help me! Help me! बाबूजी नया घर का कंस्ट्रक्शन करो ना। हाँ ठीक है हम कल करूँगा।
Hello? Okay, okay.
1 hour later.
no!